Hello student, good morning. Today we have continue our first chapter पूनम्स डे आउट. आज हम अपने फर्स्ट चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे. पूनम का जो पूनम थी वो गर्ल थी, उसका दिन. इस चैप्टर में हमने प्रीवियस जो लेक्चर था हमारा उसमें क्या क्या देखा था बेटा. वाटर एनिमल्स के नेम देख लिए थे, जो वाटर पॉन्ड में बैठे हुए थे उनके नेम लिखे थे हम लोगों ने. देन जो ट्री पर थे उनके भी नेम देखे थे. अब हम इसको चैप्टर को हमारा कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ते हैं. इसमें क्या करना है हमको, डिफरेंट एनिमल मूव इन डिफरेंट वे टू गो फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. जो भी एनिमल होते हैं वो वन प्लेस टू अनदर प्लेस जाने के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरह के पार्ट्स को यूज़ करते हैं, अपने बॉडी पार्ट्स को, है ना. सम लाइक फ्लाई करते हैं फेदर से, सम जो होते हैं फीट से वॉक करके जाते हैं, है ना. सम जो होते हैं वो क्या करते हैं, अपने टेल का यूज़ करते हैं, विंग्स का यूज़ करते हैं. ठीक है, तो इस तरीके से तो हम यहाँ पर देखेंगे. सबसे पहले देखिए, कुछ एनिमल ऐसे भी होते हैं जिनकी टेल भी उनकी हेल्प करती है. ठीक है, यहाँ पर यू मस्ट हैव सी मैनी एनिमल्स टू राइट विच ऑफ देम. यहाँ पर आपको हमको क्या करना है, उनके नेम लिखना है. कैन फ्लाई, देखो जो उड़ सकते हैं, तो सबसे पहले हम लोग कौन उड़ सकता है, पिजन, PIGEON, पिजन. सेकंड है हमारा पैरट, पैरट, PARROT, पैरट. एंड बटरफ्लाई, BUTTERFLY, बटरफ्लाई. ओके, नेक्स्ट क्या है, कैन क्रेवल. क्रेवल कौन करता है, जैसे रेगता कौन है बेटा, लिजार्ड, LIZARD, लिजार्ड. ठीक है, स्नेक, ये क्या करते हैं, अपनी बॉडी, पूरी बॉडी को क्या करते हैं, मूव करते हैं, हिलाते हैं, रेंगते हैं और फिर वन प्लेस टू अनदर प्लेस जाते हैं. उसके बाद टर्टल, TURTLE. ठीक है, नेक्स्ट वॉक. वॉक कौन करता है, जैसे काऊ जो चल के जाती हैं अपने पैरों से, काऊ, बफेलो, एंड ऑक्स. ठीक है, बेल. ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज कैन हॉप, जो कूद सकता है, कूद के जाता है, जैसे फ्रॉग क्या करती, जंप करती है वो, फ्रॉग. देन कंगारू, है ना, कंगारू भी जंप करता है ना. और कंगारू के पास क्या होती है, एक छोटी सी पोटली होती जिसमें वो अपने बेबी को भी रख सकता है. एंड इसके बाद और कौन होता है, चलिए विंग्स किसके होते हैं, विंग्स में पिजन, कुकू, स्पैरो, SPARROW, स्पैरो मीन्स चिड़िया. ओके, हैव फीट, जो अपने पैरों का यूज़ करते हैं, काऊ, गॉट, GOAT, गॉट यानी बकरी. एंड बियर, BEAR, बियर. ओके, नेक्स्ट है आपका जिनकी हैव अ टेल, जिनकी टेल क्या करती है, हेल्प करती है, जैसे मंकी, काऊ और बफेलो. इनकी पूंछ होती है ना, कैसे हेल्प करती है, देखो क्या होता है, जो काऊ होती है ना, उसको अगर मक्खी वगैरह कुछ भी उसकी बॉडी पे बैठती है तो वो क्या करती है, उससे अपनी मक्खी को हटाती है ना. एनिमल्स लिव इन डिफरेंट प्लेसेस, एनिमल क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे रहते हैं. सम लिव इन द ट्री, some live in water and some live in on land, some live under the ground and some
fly in the sky, some animal even live in our houses। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्या कह रहे हैं बेटा, कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो ट्रीज पे रहते हैं, जैसे मंकी, स्क्यूरल, स्पेरो, ठीक है। और कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं दे लिव इन वाटर, जैसे फिश, है ना, फिश। और उसके बाद टर्टल, क्रोकोडाइल, ये कहाँ रहते हैं, वाटर में। और सम ऐसे होते हैं जो लैंड पे रहते हैं, जैसे ऑक्स, काऊ, बफेलो, ओके। और सम जो होते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो अंडर अर्थ रहते हैं, मतलब जैसे कि हम बोल सकते हैं स्नेक घर बना के रहता है ना अंदर। और कुछ रैबिट, और उसके बाद आंट, चींटियाँ भी मिट्टी में अपना घर बनाती है। और कुछ ऐसे होते हैं जो अपना हाउस बताते हैं, जैसे शेर जो होता है वो कहाँ रहता है, जंगल में, गुफा में रहता है ना, इस टाइप से, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर आपको कुछ एनिमल्स की पिक्चर दी गई है और आपसे कहा गया है लुक एट द पिक्चर गिवन बिलो, कलर द एनिमल डेट डू नॉट लिव इन आवर हाउस। ऐसे एनिमल्स पे आप कलर कीजिए जो आपके साथ आपके हाउस में नहीं रहते हैं। तो हम क्या करेंगे, एलिफेंट को नहीं रख सकते हम, ओके। और क्रो को भी नहीं रख सकते हम। उसके बाद हम लोग किसको नहीं रखते, फिश नहीं रहती हमारे साथ, डक भी नहीं रहती। देन व्हाट इज़ दिस अ फॉक्स या केट होगी ये तो। और ये आपका गिरगिट है बेटा, ये गिरगिट भी नहीं रहता। देन हमारे साथ स्क्यूरल भी हमारे घर में नहीं रह सकती, बाकी छिपकली वगैरह तो दिखती हैं, है ना, हम पालते नहीं हैं इनको, लेकिन ये हमारे हाउसेस में होती हैं। देन अदर, हियर आर सम इनकम्प्लीट पिक्चर ऑफ एनिमल, कंप्लीट देम एंड राइट देयर नेम्स। यहाँ पर कुछ इनकम्प्लीट पिक्चर्स दी हैं, आपको उनको कंप्लीट करना है, देन उनके नेम लिखना है। सबसे पहले आप इनको सीन करो और देखो कि ये कौन है, आपको समझ में आ रहा है। हाँ, डॉगी। देखो क्या नहीं है, सबसे पहले हम इसकी क्या बनाते हैं, टेल। टेल नहीं है ना इसकी, ऐसे ऐसे करके इसकी टेल बना देते हैं। इसका एक ईयर भी नहीं है, एक ईयर बनाओ, ज़्यादा बड़ा हो गया, थोड़ा छोटा बनाते हैं हम। इसका एक ईयर बनाएंगे हम। देन इसका एक लेग भी नहीं है, तो इसका एक पाँव भी बना देते हैं हम, ठीक है। फिश का क्या नहीं दिख रहा आपको, फिश का क्या नहीं है, फिश की टेल नहीं है ना, तो हम क्या करते हैं, फिश की टेल बनाते हैं, फिश की टेल बनाओ। देन फिश की आइज़ भी नहीं है। अब फिश कंप्लीट हो गई। यहाँ पर ये है कॉकरोच, इसको भी बनाओ, इसके विंग्स बनाओ, ठीक है। इस तरीके से इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं हम, ओके। अब हम इनके नेम राइट कर देते हैं। डॉग की स्पेलिंग क्या होती है बेटा, DOG, डॉग। नेक्स्ट फिश, FISH, फिश। देन नेक्स्ट इज अ कॉकरोच। कॉकरोच की स्पेलिंग लिखते हैं हम, COCKROACH, कॉकरोच, ओके। यहाँ पर ये कंप्लीट होता है। देन नेक्स्ट आपको देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है बेटा, हु आई एम। यहाँ पे आपको पजल दी हुई है, उस पजल को आपको सॉल्व करना है। फाइंड माई नेम इन द क्रॉसवर्ड एंड पुट अ सर्कल अराउंड वन एग्जाम्पल हैज़ बिन बिलो गिवन। आपको वन एग्जाम्पल दिया हुआ है, देखिए जैसे फर्स्ट पजल क्या है, बनाना इज़ व्हाट आई लव ईटिंग। बनाना किसको खाना पसंद होता है, आई स्पेंड माई टाइम जंपिंग एंड लिविंग। आप देखो कौन है जो पेड़ पे पूरे टाइम जंपिंग करता रहता है इधर से उधर, और किसको बस बनाना पसंद होता है, मंकी। तो देखिए आपको कैसे पजल फिल करके दिए, MONKEY, मंकी। ऑन द वॉल्स वीव आई वीव। अब कौन है जो वॉल पे क्या बनाता है, वेव्स मतलब क्या होता है, जाला। वेयर इंसेक्ट स्टिक एंड कैन नॉट लीव। क्या करते हैं वो, वहाँ से क्या करती है, जो भी उस जाले में उसका इंसेक्ट फंस जाता है उसको खा जाती है। तो ऐसा कौन है बेटा, आप लोग अपना माइंड लगाओ। ओके गुड, कौन होता है, स्पाइडर। तो चलो हम बना देते हैं, SPIDER, स्पाइडर, ओके।
नाउ नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, आई रिमेन अवॉक द होल नाइट एंड गो टू स्लीप इन ब्रॉड डे लाइट। क्या ऐसा कौन होता है जो पूरी रात जागता है लेकिन जब दिन होता है तो वो सो जाता है? आउल, गुड, OWL, आउल, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। क्रॉक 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 इज माई साउंड इन वाटर, ऑन लैंड आई एम फाउंड। मैं क्या करती हूँ, क्रॉक क्रॉक मेरा साउंड है। मैं कहाँ रहती हूँ, वाटर में भी रह सकती हूँ और लैंड में भी रह सकती हूँ, और बारिश के दिनों में सबसे ज़्यादा दिखती है। कौन होता है ऐसा? फ्रॉग, मैंडक, वेरी गुड, FROG, फ्रॉग, FROG, frog, okay. Now next, I appear after rainfall, have no feet, so I crave। कौन ऐसा होता है जो रेन के बाद जो होता है हमको दिखता है कहाँ, मिट्टी में? स्नेल जो होता है वो, उसके ऊपर छोटा सा आपको शंख लगा हुआ दिखेगा, देखना, SNAIL, स्नेल, ओके। दिखता है आपको मिट्टी में, आसानी से दिख जाएगा। स्लो एंड सैंडी इज माई स्पेस, आई ऑलवेज विन वेयर देयर इज अ रेस। कौन ऐसा है जो बहुत धीरे धीरे चला लेकिन फिर भी रेस में क्या हो गया, जीत गया? कौन बताएगा मुझे? वेरी गुड, कछुआ, है ना, टर्टल, ठीक है। टोटोराइज कहाँ, इसकी स्पेलिंग फाइंड करते हैं हम। चलिए, TTTTTO, हाँ, TORTOISE, ठीक है, हो गया। चलिए नेक्स्ट बेटा, हमारी नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी वो हमारी, हम लोग क्या करेंगे, पूरी एक्टिविटी करवाऊंगी मैं आपको। नेक्स्ट वीडियो में हम थंब इम्प्रेशन से कुछ पिक्चर्स बनाएंगे, जैसे आपको यहाँ पर इस फोटो, इस पिक्चर में दिख रहे हैं ना, इस टाइप से, ओके। चलिए, ओके, थैंक यू।